अस्सलामुअलैकुम। वीगोटेल i14 मोबाइल साउंड आईसी रिप्लेसमेंट ट्यूटोरियल। इस मोबाइल में स्लो साउंड का प्रॉब्लम है। स्पीकर भी नया लगा कर चेक कर लिया लेकिन स्लो साउंड आ रहा है। अच्छा खासा बड़ा स्पीकर लगा हुआ है इसके अंदर, लेकिन साउंड ये स्लो दे रहा है दूसरे स्पीकर पर भी। अब इसकी आईसी रिप्लेस करके देखेंगे कि इसका साउंड फुल होता है या नहीं। तो वीडियो को एंड तक देखें। ये आईसी है इसकी साउंड आईसी। वीगोटेल के तकरीबन तमाम ही मोबाइल में सेम आईसी लगी हुई होती है, यही वाली साउंड आईसी। कोई भाई अगर ऑनलाइन मोबाइल रिपेयरिंग कंप्लीट कोर्स करना चाहता हो तो वो हमारे चैनल को विज़िट करें। चैनल अभी नया है लेकिन रोज़ 1 से 2 वीडियोस अपलोड होती रहती हैं चैनल पे। इंशाल्लाह कंप्लीट मोबाइल कोर्स आपको मिलेगा। सोल्डरिंग आयरन यूज़ करने से लेकर आईसी निकालना लगाना, इंशाल्लाह तमाम चीज़ें फ्री में सिखाई जाएंगी। तो चैनल को विज़िट करें, सब्सक्राइब भी करें। ये आईसी निकल गई है। ये मेरे पास एक स्क्रैप बोर्ड पड़ा हुआ था, इसमें भी सेम साउंड आईसी लगी हुई है। ये भी वीगोटेल का ही स्क्रैप बोर्ड है। तो इसमें से आईसी निकाल कर अपने उस बोर्ड में लगाएंगे। हॉटगन की हीट मैंने 5 और 6 के बीच में रखी हुई है और एयर इसकी 5 पर है। इस तरह से हीट देंगे इस पर। चेक करेंगे आईसी निकल गई है या नहीं। अभी नहीं निकली। अब ये आईसी निकल आई है। अब इस बोर्ड को साइड पर रखेंगे। और ये आ गया हमारा वो वाला बोर्ड जिस पर हमको आईसी लगानी थी। अब इस पर आईसी रख के हीट देंगे। थोड़ी सी क्रॉस है आईसी, इसलिए यूज़र की मदद से उसको सही करेंगे जगह पर। आईसी जगह से हट गई थी, इसलिए इसको निकाल कर दोबारा जगह पर बिठाएंगे। हल्का सा हिलाएंगे। अब ये आईसी बिल्कुल सही तरह से बैठ गई है। ब्रश की मदद से साफ करेंगे। अब स्पीकर की वायर लगाकर चेक करेंगे कि स्पीकर काम कर रहा है। जो स्लो साउंड का मसला था वो हल हुआ या नहीं। आईसी सही तरह से काम कर रही है या नहीं। रेड वाली वायर को प्लस पर लगाएंगे और ब्लैक वाली वायर को माइनस पर लगाएंगे। अब इसे चेक करेंगे। जो आईसी हमने लगाई है वो काम कर रही है या नहीं। होने से ही पता चल जाता है स्लो साउंड वाला मसला जो था वो हल हो गया। जो आईसी हमने लगाई है वो सही तरह से काम कर रही है। फिर भी रिंगटोन बजा कर चेक कर लेंगे।